हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अनबॉक्स करके दिखाने वाला हूँ ये कीबोर्ड। ये आप देख सकते हैं इंटेक्स का कीबोर्ड है और इसका नाम थोड़ा सा अलग टाइप का है, कोरोना प्लस। तो ये मैं आज ही लाया हूँ खरीद के और काफ़ी अच्छा है। ये ब्रांडेड कंपनी का है ये कीबोर्ड। तो ये कितने का पड़ा है, कहाँ से मैंने लाया और आपको ये खरीदना चाहिए या नहीं, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। और इसके साथ ही मैं ये भी लेकर आया हूँ, ये माउस है, ये भी इंटेक्स का ही है। तो दोनों सिमिलर ब्रांड का है। डेल का भी मिल रहा था लेकिन उसका थोड़ा सा कॉस्टली ज़्यादा था और ब्रांडेड तो दोनों ही है, तो ये मुझे ज़्यादा बेटर लगा। ये ऑप्टिकल माउस है, तो इसको भी अनबॉक्स करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो आप वीडियो में बने रहें और आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए फ्रेंड्स, अनबॉक्स करके देखते हैं। ये है माउस इंटेक्स का और ये है कीबोर्ड इंटेक्स का। तो सबसे पहले मैं आपको कीबोर्ड का ये जो बॉक्स है उसको दिखाया। तो देखिए यहाँ पे इंटेक्स की ब्रांडिंग है और ये कीबोर्ड का पिक्चर दे रखा है यहाँ पे। और इस कीबोर्ड का नाम देखिए थोड़ा सा अजीब है, कोरोना प्लस। पता नहीं ये नाम क्यों रखा है, लेकिन जो भी है थोड़ा सा अलग नाम है ये इस ब्रांड का, मतलब इस कीबोर्ड का नाम है। आगे इसमें कुछ फीचर्स आप देख सकते हैं। रबर नॉन स्लिप फुट पैड है, स्पिल रेसिस्टेंट है, मतलब कि अगर ये पानी में भी गिर जाएगा तो इस पर कोई असर नहीं होगा, ये काम करता रहेगा। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। वाटर रेसिस्टेंट है और नीचे आप देख सकते हैं हाई स्पीड USB 2.0 टेक्नोलॉजी है। यहाँ देखिए चेकर्ड सरफेस डिज़ाइन है, मतलब इसका जो सरफेस है डिज़ाइन वो काफ़ी रफ फिनिश में है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सब। तो मैं अभी आगे खोल के आपको दिखा देता हूँ इसको अनबॉक्स करके। स्क्रीन प्रिंटिंग UV कैरेक्टर्स वेयर रेसिस्टेंट है और बाकी आप यहाँ देख सकते हैं एंटी स्प्लैश डिज़ाइन है, तो वाटर प्रूफिंग के लिए है ये। अब इसको अनबॉक्स करके देखते हैं। तो इसको अनबॉक्स करने के लिए पीछे से इसको ओपन करना होगा। देखता हूँ, ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी पैकिंग तो बहुत अच्छी की गई है। अब इसको देखते हैं ये अंदर में जो कीबोर्ड है वो कितना अच्छा है। तो ये देख सकते हैं आप, ये देखिए कीबोर्ड है इंटेक्स की, काफ़ी प्रीमियम लुक इसका आ रहा है। ये ब्रांडिंग है इंटेक्स की और इसका जो है ये सबसे अच्छा मुझे लग रहा है। इसका डिज़ाइन था, ये रफ फिनिश में थोड़ा सा खुरदुरा टाइप में है और काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। और यहाँ पे ये सब जो है जैसे कैप्स लॉक का हो गया आपका ये, और भी नंबर लॉक ही सब का है। तो बाकी में सिंपल सा दिया होता है। यहाँ पे इसकी लाइटिंग भी दी गई है और यहाँ पे अच्छे तरीके से इसको दिखाया गया है कीबोर्ड को। और बाकी मैं टाइपिंग का काम मेरा ज़्यादा रहता है, तो इसलिए मैंने ये कीबोर्ड लिया, क्योंकि इसका जो ये की जो है, मतलब ये जो दबाने वाला ये है लेटर्स, तो ये काफ़ी बड़े बड़े, और तो जितना ज़्यादा बड़ा होता है उस टाइपिंग में उतनी अच्छी होती है और काफ़ी अच्छे से टाइप भी होता है, स्पीड भी काफ़ी अच्छा रहता है। तो इसलिए मैंने ये कीबोर्ड लिया है। बाकी आप देख सकते हैं ये उठाने में भी ज़्यादा भारी नहीं है, लाइट वेट है। इसका पीछे देखिए बैकग्राउंड ऐसा है इसका, और इस पर 1 साल की कंपनी की वारंटी मिली है मुझे। तो 1 साल के अंदर कभी भी ये ख़राब नहीं होगा, अगर होता है तो कंपनी नया देती है बना के। तो ये इस तरीके का है, तो आप देख सकते हो। और नीचे देखिए इसमें साथ में ये USB 2.0 केबल भी दिया है। और ये सबसे बड़ी खास बात यह है कि इसका काफ़ी लंबा है, मतलब ये जो वायर है ये काफ़ी ज़्यादा लेंथ है इसकी। तो क्योंकि ज़्यादातर कीबोर्ड जो होते हैं उसकी वायर ज़्यादा लंबी नहीं होती है, जिस कारण से दिक्कत आती है। इसमें कहीं से भी लैपटॉप से या फिर PC से कनेक्ट करके और आराम से चला सकते हैं। तो ये तो कीबोर्ड मुझे अच्छा लग रहा है। और इसका कितना प्राइस पड़ा है तो मैं प्राइस आपको बता दूं। वैसे तो 350 इसका प्राइस है, इसके बॉक्स पे आप देखोगे, लेकिन बार्गेनिंग करने पर थोड़ा सा एक कम आपको मिल जाएगा अगर आप कंप्यूटर मार्केट से लेते हैं तो मैक्सिमम 350 आपको पे करना पड़ सकता है, उससे कम में ही आपको मिल जाएगा। तो इस बजट में ये काफ़ी अच्छा प्रीमियम कीबोर्ड है इंटेक्स का। और मैं तो इसका यूज़ अभी नहीं किया हूँ, लेकिन यूज़ करने के बाद अगर कुछ मुझे लगा कि रिव्यू करना चाहिए तो मैं ज़रूर इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। तो ये सिर्फ अनबॉक्सिंग वीडियो है, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है कीबोर्ड, तो आप ले सकते हैं इसको। अब आपको कीबोर्ड को साइड करते हैं, मैं थोड़ा सा माउस भी आपको दिखाता हूँ अनबॉक्स करके। ये देखिए फ्रेंड्स, ये माउस है, ये भी मैंने लिया है इंटेक्स का ही है। तो इसको भी अनबॉक्स करके देख लेते हैं कि इस बॉक्स के अंदर कैसा माउस मिलता है। उससे पहले कुछ फीचर्स देख लेते हैं। ये ऑप्टिकल माउस है, यहाँ देख सकते हैं आप USB ऑप्टिकल माउस लिखा हुआ है।
और ये डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है इसका, न ज़्यादा बड़ा है न ज़्यादा छोटा है। माउस का भी बड़ा ही लेना चाहिए क्योंकि छोटा माउस जो है वो हाथ के हिसाब से नहीं फिट बैठता है, तो हाथ के साइज़ के हिसाब से तो मुझे बड़ा माउस जो है वो ज़्यादा फिट बैठता है, तो इसलिए मैंने थोड़ा बड़े साइज़ का लिया। यहाँ देखिए ये लिखा हुआ है यहाँ पे 1000 ऑप्टिकल सेंसर, कुछ इसका होगा फीचर वो लिखा हुआ है। बाकी आप USB देख सकते हैं यहाँ पे, और क्या यहाँ पे दिया है स्मूथ लिखा हुआ है स्मूथ स्क्रॉल, मतलब इसका स्क्रॉलिंग जो है वो काफ़ी स्मूथ है। ये मेन चीज़ होती है क्योंकि ये थोड़े दिन यूज़ करेंगे तो आप ये जाम हो जाता है, फिर ये स्क्रॉल होना बंद हो जाता है। तो इसमें भी 1 साल की वारंटी मिली है। और बाकी बॉक्स आप देखिए, पैकिंग तो बहुत अच्छी होती है, बाकी एक काम कितना अच्छा करता है वो तो यूज़ करने के बाद पता चलेगा। और ये भी वाटर रेसिस्टेंट है, ये भी इसकी अच्छी चीज़ है। यहाँ पे आप पीछे देखिए प्लग एंड प्ले का यहाँ पे दे रखा है इंस्टॉलेशन के लिए, जैसे ही आप प्लग करेंगे तो ये इंस्टॉल हो जाता है ऑटोमेटिकली, ये तो सभी में होता है। बाकी ऑप्टिकल माउस है ये, और रिजोल्यूशन इसका 1000 dpi है। ठीक है, इसकी लाइफ साइकिल देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत मेन चीज़ होती है। यहाँ जो लाइफ साइकिल दिया है ये कितना है, 10 लाख है, 10 लाख टाइम्स, मतलब 10 लाख बार आप क्लिक कर सकते हैं इससे, उसके तो तब तक आपको ख़राब नहीं होगा। ब्लैक कलर का है। बाकी वेट भी बहुत कम है इसका, ठीक है, 75 ग्राम प्लस 5 ग्राम के आसपास इसका वेट है। इसकी ब्रांडिंग देख सकते हैं आप, सारी चीज़ें यहाँ पे। तो अब चलिए इसको अनबॉक्स करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर क्या निकलता है, किस तरीके का माउस है। ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले ये USB केबल जो इसका है ये भी काफ़ी अच्छा है, सॉलिड है और काफ़ी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, ये टूटेगा नहीं जल्दी। और इसको इसका माउस निकालते हैं। ये देखिए माउस है, देखिए इंटेक्स की ब्रांडिंग, और काफ़ी स्मूथ है। इसको जब पकड़ने पे काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। तो माउस की सबसे बड़ी खासियत यही होती है कि आपके हैंड में वो हैंडी होना चाहिए, आपके हैंड के साइज़ के हिसाब से। किसी का छोटा हाथ होता है, किसी का बड़ा, तो मेरे हाथ के हिसाब से ये बहुत ही अच्छा है, मीडियम साइज़ का है। इसको आप ज़्यादा बड़ा नहीं बोलेंगे, ज़्यादा छोटा भी नहीं बोलेंगे। और साथ ही इसके स्क्रॉल है, सच में ये काफ़ी स्मूथ है, ठीक है, इसमें आवाज़ भी नहीं आ रही है ज़्यादा। और ये सेंसर दिया हुआ है यहाँ से, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, लुक भी अच्छा है और काम भी अच्छा करेगा ये। तो आप ये ले सकते हैं इंटेक्स का माउस, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें जो है, इंटेक्स का कीबोर्ड और माउस, ये दोनों ही ब्रांडेड है, दोनों पे 1 साल की वारंटी मुझे मिली है। और अगर आपको इसकी रिक्वायरमेंट है तो आप भी ये ले सकते हैं। ये मैंने ऑफलाइन परचेज किया है, ऑनलाइन में इन चीज़ों को नहीं खरीदता क्योंकि ऑनलाइन में कुछ पता नहीं होता है, सामने से देख के नहीं ले सकते कि कैसा चीज़ है, कैसा क्या है। तो इसलिए मैं ये सारी चीज़ें मैं ऑफलाइन ही जाके खुद से चेक करके लेता हूँ। तो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जो है, फ़ोन को छोड़ के बाकी ये सारी चीज़ें आप ले सकते हैं ऑफलाइन में भी, कोई दिक्कत नहीं आती है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, ये अनबॉक्सिंग वीडियो था, और कुछ दिनों बाद मैं इसका रिव्यू वीडियो भी आपके लिए बना दूंगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।